नमस्कार। आज मैं आपको एक शुद्धि क्रिया के बारे में बताने जा रही हूँ जो हठ के ग्रंथों में 6 शुद्धि क्रियाओं में से एक है, जलनेति। जलनेति नेजल पैसेज के ब्लॉकेजेस और कंजेशन को रिमूव करती है और नेजल पैसेज में कंजेशन की वजह से जो एलर्जिक कफ या स्नीजिंग की प्रॉब्लम होती है उसमें ये बहुत ही बेनिफिशियल है। बच्चों में मेमोरी और आईसाइट इंक्रीज करती है। माइग्रेन, हेडेक, किसी भी तरीके की एलर्जी के में बहुत ही बेनिफिशियल है। रेस्पिरेटरी सिस्टम के फंक्शन को इम्प्रूव करती है। प्राणायाम से पहले अगर हम शुद्धि क्रियाएं कर लें तो प्राणायाम में हमें बहुत ही सहायता मिलती है। कोशिश करें कि जब जलनेति करें तो उससे पहले आपका नेजल पैसेज पूरी तरीके से क्लीन हो। कफ और कोल्ड की प्रॉब्लम है उस समय पर ना करें। अगर नोज ब्लीडिंग की प्रॉब्लम है तो भी किसी योग्य विशेषज्ञ की सलाह के साथ ही जलनेति की क्रिया करें। जलनेति को करने का समय आप मॉर्निंग में करें तो ज़्यादा बेनिफिशियल है, लेकिन अगर प्रॉब्लम ज़्यादा है तो आप इसको दिन में 3 बार भी कर सकते हैं, सुबह, दोपहर, शाम। लेकिन कोशिश करें कि आप जब भी जलनेति की क्रिया करें तो उस वक्त आपका पेट खाली हो, आपने भोजन ना किया हो। जलनेति करने के बाद भी कुछ बातों का ध्यान रखें। जलनेति करने के बाद अपने नेजल पैसेज को पूरी तरीके से ड्राई करें। इसके लिए आप जलनेति करने के बाद कपालभाति क्रिया अवश्य करें, जिससे आपका नेजल पैसेज पूरी तरीके से ड्राई हो जाए। तो आइए चलिए करते हैं जलनेति की क्रिया। नेति पॉट इस तरीके का होता है जो जलनेति के लिए यूज किया जाता है। ये आयुर्वेदिक स्टोर्स पर मिल जाता है, तो इसको आप खरीद सकते हैं। प्लास्टिक या तांबे का भी आता है, जो भी आपको मिले वो उसको ले लीजिए। और इसमें हम ल्यूकवार्म वाटर लेंगे जो सॉल्ट मिलाकर हम यूज करेंगे। आधा लीटर कम से कम पानी में हमें 1 टीस्पून सॉल्ट मिलाकर यूज करना है जलनेति की। दोनों पैरों के बीच में हल्का डिस्टेंस रख के खड़े हो जाएं। लेफ्ट हैंड को कमर पर रखें, राइट हैंड में नेति पॉट को पकड़कर आगे की तरफ झुकें। राइट नॉस्ट्रल के अंदर नेति पॉट का नोजल डालें और धीरे धीरे सिर को लेफ्ट साइड में झुकाते जाएं। लेफ्ट नॉस्ट्रल से पानी की धार आने लगेगी। लगातार मुंह से श्वास लें, नाक से श्वास नहीं लेनी है। नेति पॉट का पूरा पानी खाली हो जाने तक अभ्यास आरंभ रखें। उसके बाद पानी को निकल जाने दें। अब नेति पॉट को दोबारा से फिल करेंगे और यही प्रक्रिया लेफ्ट नॉस्ट्रल से स्टार्ट करेंगे। राइट हैंड को बैक पर रखें, नेति पॉट के नोजल को लेफ्ट नॉस्ट्रल के अंदर की तरफ डालें और धीरे धीरे राइट साइड में अपने हेड को टिल्ट करते जाएं। मुंह से लगातार श्वास लें, माउथ ब्रीदिंग करेंगे और पूरा नेति पॉट खाली होने तक अभ्यास को जारी रखेंगे। वापस आएंगे। अब राइट नॉस्ट्रल को क्लोज करके लेफ्ट नॉस्ट्रल से कपालभाति की क्रिया की तरह ब्रीद आउट करेंगे। फिर लेफ्ट नॉस्ट्रल को क्लोज करेंगे और राइट नॉस्ट्रल से कपालभाति की क्रिया जैसे ब्रीद आउट करेंगे। उसके बाद दोनों नॉस्ट्रल से ब्रीद आउट करेंगे कपालभाति में जैसे करते हैं, इससे पूरी तरीके से पानी नाक से निकल जाए। अब कुछ देर शशांक आसन में बैठेंगी। अगर थोड़ा बहुत भी पानी रह गया होगा तो वो इस तरीके से बैठने से नाक से निकल जाता है। शशांक आसन के अभ्यास के पश्चात कुछ देर मकर आसन में लेटेंगे। अभी भी अगर थोड़ा बहुत पानी है तो वो इस तरीके से लेटने से निकल जाएगा और आपका नेजल पैसेज पूरी तरीके से ड्राई हो जाएगा। इसके बाद आप उठकर बैठ जाएं और कपालभाति की क्रिया का अभ्यास करेंगे। इसमें अगर थोड़ा बहुत भी पानी अभी भी शेष रह गया होगा नेजल पैसेज में तो वो पूरी तरीके से ड्राई हो जाएगा। 50 काउंट्स का एक राउंड रहेगा। 50-50 काउंट्स के 3 राउंड्स कपालभाति का अभ्यास करेंगे इसके पश्चात, जिससे कि पूरा तरीके से नेजल पैसेज ड्राई हो जाए। तो आई होप
जो आज आपने जल नीति की क्रिया सीखी उसको आप लोग रेगुलर बेसिस पर करने की कोशिश करेंगे और पूरी सावधानी के साथ इसको आप घर पर रेगुलर करेंगे और इसका लाभ उठाएंगे। धन्यवाद।